ये कोई आम ट्रेन नहीं थी और वो जानवर भी आम नहीं था। रात के अंधेरे में एक लोमड़ी ट्रेन के सामने भागती रही और फिर अचानक ट्रेन पर कूद गई। सभी मुसाफिर चौंक गए जब लोमड़ी बोली, इस ट्रेन को रोक लो, ये आगे भूतिया जंगल में जाने वाली है। किसी ने विश्वास नहीं किया, पर ट्रेन रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी और बाहर कोहरा और डर गहराता जा रहा था। आधी रात को ट्रेन एक सुनसान जंगल में खुद ब खुद रुक गई। कोई स्टेशन नहीं, सिर्फ अंधेरा और सन्नाटा। एक मुसाफिर ने उतरने की गलती की। झाड़ियों में से आवाज आई, तुम लोगों ने चेतावनी नहीं मानी, अब वापसी नहीं होगी। लोमड़ी मुस्कुराई और बोली, मैंने तो रोका था, अब जो होगा उसके लिए तैयार रहो।